Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल एम। चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा अपने किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल के कीबोर्ड से साउंड और वाइब्रेशन कैसे डिसेबल करें। और जैसा कि टाइपिंग करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको वाइब्रेशन और साउंड सुनने को मिल जाएगी। तो इसको डिसेबल करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है और नीचे की तरफ स्वाइप करने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे टाइप करना है और यहाँ दूसरे नंबर पर आपको लैंग्वेजेस एंड इनपुट का एक ऑप्शन मिल जाएगा। इसको ओपन करने के बाद आपके मोबाइल में जितने भी कीबोर्ड्स होंगे आपको मिल जाएंगे। अगर आप गूगल कीबोर्ड को यूज़ करते हैं तो आपको सिंपली जी बोर्ड को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ दूसरे नंबर पर आपको प्रेफरेंसेस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस वाली सेटिंग को ओपन करते हैं तो आपको सेंटर में साउंड ऑन की प्रेस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको सिंपली इस वाले ऑप्शन को डिसेबल कर देना है। अगर आप अपने कीबोर्ड से वाइब्रेशन को डिसेबल करना चाहते हैं तो आपको नीचे की तरफ हैप्टिक फीडबैक ऑन की प्रेस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको इस वाले ऑप्शन को भी डिसेबल कर देना है और इसके बाद अगर आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल पर टाइपिंग करते हैं तो आपको वाइब्रेशन और साउंड सुनने को नहीं मिलेगी। तो इसी तरह आप इसको डिसेबल कर सकते हैं।